आपका नाम क्या है? धन्यवाद। आप कहाँ से आए हैं? बिलासपुर से जी। अच्छा, कैलाश आई एंड जनरल हॉस्पिटल की तरफ से बाबा आपको घर पे गाड़ी लेने गई थी? हाँ, लेने गई थी। और छोड़ने भी जाएगी? छोड़ने भी जाएगी। अच्छा, आपसे आने जाने का कोई किराया तो नहीं लिया? यहाँ कोई पैसा नहीं। अच्छा, कैलाश आई एंड जनरल हॉस्पिटल में बाबा आपका जो आँख में मोतियाबिंद का ऑपरेशन हुआ है वो हमारे यहाँ डॉक्टर आदित्य त्यागी सर ने किया है, तो आपका ऑपरेशन बढ़िया हो गया? हाँ, बढ़िया हो गया। अच्छा, ऑपरेशन में कोई परेशानी तो नहीं हुई? नहीं। अच्छा, आप हमारे कैलाश आई एंड जनरल हॉस्पिटल से संतुष्ट हैं? संतोष है सर। अच्छा, तो आप ये बताइए कि कैलाश आई एंड जनरल हॉस्पिटल में बाबा आपको चाय नाश्ता मिला था? हाँ, मिला था। बिल्कुल निःशुल्क मिला था चाय नाश्ता? सही, बढ़िया। अच्छा, लेटने बैठने की सारी व्यवस्था हुई? कोई व्यवस्था बढ़िया थी। अच्छा, आप संतुष्ट हैं हमारे अस्पताल संतोष से? का साथ।